हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मोन्टेना एल टेबलेट के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो को बिना स्किप किए आप पूरा देखना, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है। इसलिए दोस्तों, वीडियो को अगर आप स्किप कर देंगे तो इसकी जानकारी आप नहीं जान पाएंगे इसके बारे में। इसलिए दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखना। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। साथ ही वीडियो को लाइक और बेल आइकन घंटे को जरूर प्रेस कर दीजिए, जिससे जब भी कोई मेडिसिन से जुड़ी जानकारी इस चैनल पर अपलोड होगी तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके चैनल पर पहुंच जाएगी। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे इसके यूजेस क्या हैं, इसके डोजेस क्या हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, इसकी प्राइस क्या है। ये सारी बातें आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लें, ये जो मोन्टेना एल टेबलेट है, ये एक कॉम्बिनेशन की दवा है जिसका इस्तेमाल एलर्जी जैसे लक्षणों में इसका यूज किया जाता है। आगे के वीडियो में हम जानेंगे इसके यूजेस क्या क्या हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन की। तो इसमें मोन्टेलुकास्ट, सोडियम, लीवोसिट्रिजिन, हाइड्रोक्लोराइड टेबलेट आईपी इसका कंपोजिशन है। दोस्तों, जो दो सॉल्ट का कॉम्बिनेशन है मोन्टेलुकास्ट एंड लीवोसिट्रिजिन, ये काफ़ी फ़ायदेमंद टेबलेट है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इसका यूज किन किन बीमारी में किया जाता है। तो दोस्तों, इसका इस्तेमाल एलर्जी जैसे लक्षणों में इसका यूज करते हैं। अगर आपको एलर्जी है तो उस कंडीशन में इस टेबलेट का यूज कर सकते हैं। जैसे नाक बहना, अगर किसी व्यक्ति का नाक बह रहा है या कोई व्यक्ति है जिसका नाक बहने की वजह से नाक बंद हो जाता है या छींकें आने लगती हैं, ज़्यादा छींकें आती हैं, सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है, खुजली होने लगता है शरीर में कहीं भी, या सूजन आ जाती है। यदि कोई व्यक्ति है जिसके आँखों से पानी आता है, आँखें ज़्यादा पानी बहता है, दर्द करने लगता है, या कोई मरीज़ है जिसको सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, सांस की प्रॉब्लम है, बलगम जम जाते हैं सांस में, सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, या परेशानी हो जाती है, तकलीफ़ होती है ज़्यादा सांस लेने में, तो उस कंडीशन में इसका यूज कर सकते हैं। दोस्तों, या श्वास मार्ग में जो सूजन हो जाता है उसे कम करता है। जैसे कोई व्यक्ति है जिसको सांस लेने में दिक्कत हो जाती है या श्वास मार्ग में सूजन हो जाती है, जिस वजह से सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, तो आप इस टेबलेट का यूज करेंगे, सांस लेने में आसानी हो जाती है। दोस्तों, ये एलर्जी की सबसे बेस्ट मेडिसिन है। अगर आपको एलर्जी है, सर्दी जुकाम और खांसी की समस्या है, खांसी की समस्या या सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो उस समस्या में इसका यूज किया जाता है। बात कर लें दोस्तों इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस है 65 रुपये, जो आपको किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं। 10 कैप टेबलेट आती है। दोस्तों, ये आपके एरिया के अकॉर्डिंग इसकी प्राइस अलग भी हो सकती है। दोस्तों, बात कर लें दोस्तों इसके डोजेस की कि इसका डोज क्या है। तो फ्रेंड्स, इसका डोज है दिन में 2 बार इस्तेमाल करें, सुबह और शाम, या हो सके तो अपने डॉक्टर के एडवाइस से इसका यूज करें, क्योंकि डॉक्टर मरीज की कंडीशन और उसकी अवस्था को देखकर डोजेस के बारे में बता सकते हैं। इसलिए दोस्तों, डॉक्टर की सलाह पर इसका यूज करें। दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप कोई भी मेडिसिन यूज कर रहे हैं तो उसका साइड इफ़ेक्ट जानना बहुत ही ज़रूरी है। बिना साइड इफ़ेक्ट जाने आप कोई मेडिसिन का इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, इसका साइड इफ़ेक्ट है मतली या उल्टी हो सकती है, चक्कर आ सकते हैं, सिर में दर्द हो सकते हैं, या पेट में गैस की समस्या हो सकती है, या और कोई समस्या दिखाई दे तुरंत इसका इस्तेमाल बंद कर दें और आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें। दोस्तों, कोई भी मेडिसिन यूज कर रहे हैं तो एक बार डॉक्टर सलाह लेकर यूज करें। बिना डॉक्टर की सलाह से आप कोई भी मेडिसिन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में दी गई जानकारी केवल आपको नॉलेज के लिए है, आपको जानकारी के लिए है। इसलिए वीडियो को देखकर दवा का यूज ना करें। यदि करते हैं तो उसके जिम्मेदार आप स्वयं होंगे। इसलिए दोस्तों, डॉक्टर की सलाह पर आप कोई भी मेडिसिन का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। साथ ही वीडियो को लाइक, बेल आइकन घंटे को जरूर प्रेस कर दीजिए, जिससे जब भी कोई मेडिसिन से जुड़ी जानकारी इस चैनल पर अपलोड होगी तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके चैनल पर पहुँच जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने नए वीडियो में।